सो गाइस आप लोग कैसे हैं। पिछले पार्ट पे मेरी गाड़ी हाईवे पे यार एक्सीडेंट हो गया था यार, बम्पर सारा अगला पिछला टूट गया था। अभी यार मैंने कार सर्विस अपने होम में आके गाड़ी ठीक करवाई है, आगे पीछे से सारे इसको अप टू डेट करवाई है। अभी देखें यार भागती किस तरह यार, ये देखो ये बहुत ये ड्रिफ्ट कितनी प्यारी लग रही है यार इसके अंदर। ये देखो ये नाइस लुकिंग कर दी है यार गाड़ी की, तो बहुत ही प्यारी कर दी है गाड़ी। आप देखो यार आगे से, ये देखो अभी ड्रिफ्ट मारूंगा, ये ओ नो नो नो, बच गई यार। देखो गाड़ी इतनी प्यारी, ओ शिट लग गई, पता नहीं इतने लगने से तो नहीं टूटती। ओ यस नहीं टूटी, बच गई फिर यार। बहुत प्यारी तैयार कराई है, अभी तो सही भागती है, पहले से तेज़ हो गई है गाड़ी। रिपेयरिंग कराई है यार इसकी, तो अभी मैं आपको चेक कराता हूँ यार। ये चेक करो, ये देखो बम्पर टूटा था सारा ठीक करा लिया। ये देखो यार बहुत प्यारी गाड़ी लग रही है यार। पीछे से भी वो जो लगी थी वो भी ठीक करवा ली। अब सारी नाइस लुकिंग हो गई है गाड़ी यार। मर्सिडीज AMG GT नाइस लुकिंग। सो गाइस फाइनली है अगला पार्ट, आप बताएं कौन सी गाड़ी तैयार करो। और आप मेरा चैनल DZ स्कॉट सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें एंड शेयर करें एंड बेल आइकन बटन दबाएं। थैंक यू फॉर ऑल फ्रेंड्स, थैंक यू।